सब्सक्राइब कीजिए पेट्स इन्फो चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि मेरा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ बार्ड्स क्यों ब्रीडिंग नहीं करता और इसके लिए क्या करना चाहिए। देखिए, नया नया जो लोग बार्ड्स पाल के कुछ अर्निंग करना चाहता है उसके पास सबसे पहले जो प्रॉब्लम होता है वो बार्ड्स ब्रीडिंग नहीं करता है। बार्ड्स ब्रीडिंग क्यों नहीं करता है, इसके पीछे जो कारण है मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, इसलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। देखिए, नया नया जो लोग बार्ड्स लेके आता है उसका मन में हमेशा रहता है बार्ड्स कभी अंडा देगा। इसके लिए वो हमेशा बार्ड्स का केज में जाके चेक करता रहता है। इसमें बार्ड्स बहुत ही डिस्टर्ब होता है और इसके लिए वो ब्रीडिंग मतलब वो मीटिंग बराबर नहीं कर पाता है। तो ऐसा घड़ी घड़ी चेक नहीं करना चाहिए। तो बार्ड्स को जो केज है तो एक जगह से दूसरी जगह घड़ी घड़ी चेंज नहीं करना चाहिए और जहाँ पर केज है वहाँ पर कुत्ता, बिल्ली, चूहा, सांप ये सब नहीं आना चाहिए। अगर आएगा तो वो ब्रीडिंग नहीं करेगा। बार्ड्स को हमेशा टाइम टू टाइम खाना देना चाहिए, पानी डेली चेंज करना चाहिए और बार्ड्स का जो केज है वो हमेशा क्लीन होना चाहिए। इसके बाद बार्ड्स का एज नहीं हुआ लेकिन उसके पहले ही उसको पेयर लगा के मटकी लगा दिया तो सोचिए वो कैसे ब्रीडिंग करेगा। ऐसा नहीं करना चाहिए जब तक उसका एज 8 महीना नहीं हो जाता है। ऐसा बहुत सारा देखा है मैंने, एक ही केज में 2 फीमेल को पेयर करके डाल देता है, बाद में दोनों एग देता है लेकिन बच्चा नहीं निकलता। कैसे बच्चा होगा? एक ही केज में दोनों फीमेल रहेगा तो एक फर्टाइल कैसे होगा? ऐसा नहीं करना चाहिए। सबसे पहले बार्ड्स का जो मेल और फीमेल वो पहचानना चाहिए। अगर नहीं पता है तो कोई अच्छा ब्रीडर से पूछना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने क्या करता है, जब 10 से 12 दिन हो जाता है एक पेयर को लेकिन एग नहीं देता तो उस पेयर को चेंज कर देता, चेंज करके दूसरा पेयर के साथ लगा देता है। ऐसा मत कीजिए क्योंकि कोई कोई बार्ड्स जल्दी पेयर पकड़ लेता है और कोई कोई बार्ड्स पेयर पकड़ने के लिए टाइम लेता है। इसलिए कम से कम 1 से 2 महीना बार्ड्स को रखना चाहिए। उसके बाद भी पेयर नहीं होता है तो चेंज कर दीजिए। बार्ड्स का जब अंडा देने का टाइम हो जाता है तब मेल फीमेल को खाना खिलाता है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने सोचता है वो लोग झगड़ा कर रहा है, बाद में पेयर को चेंज कर देता है। तो आप ही सोचिए कैसे वो बीट करेगा। इसीलिए थोड़ा नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद बार्ड्स को प्रॉपर खाना देना चाहिए, नहीं तो वो कमज़ोर हो जाएगा और ब्रीडिंग भी नहीं करेगा। बहुत सारे लोगों ने ब्रीडिंग के लिए मेडिसिन यूज़ करता है, लेकिन मैं जो सोचता हूँ अगर प्रॉपर खाना और प्रॉपर एनवायरनमेंट देगा बार्ड्स को तो मेडिसिन का ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आप इस वीडियो को फॉलो करता है तो आपको मतलब आपका बार्ड्स ज़रूर ब्रीडिंग करेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर भी कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।